तो हेलो दोस्तों, आप सभी कैसे हैं। अभी आप देख सकते हो हमने अपने ट्रैक्टर का 50% काम कर लिया है। इसका जो है आज की वीडियो में हमने फ्रंट एक्सल को कंप्लीट किया है। तो चलिए फ्रंट एक्सल की हम आपको टेस्टिंग करके दिखा देते हैं। तो हमने इसके फ्रंट एक्सल को रिमोट से कनेक्ट कर लिया है और जो इसका फ्रंट एक्सल कुछ इस तरीके से वर्क करने वाला है। और आपको ट्रैक्टर का लुक कैसा आ रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसकी जो लॉन्ग वीडियो जल्दी हमारे YouTube चैनल पे आने वाली है। तो अगर आपने YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें।